हर जनरेशन कोई ना कोई मिथ आगे फॉरवर्ड करते हैं, जैसे कि बच्चे को हिचकी आ रही है या ग्रीन पॉटी हो रही है तो बच्चे को ठंड लगी होगी। बच्चा पैर हिला रहा है, हो सकता है बच्चे को पेट में दर्द हो। बच्चा तो बार बार उठ रहा है, इसने लगता है दूध ठीक से नहीं पिया। बट द फैक्ट इज, थोड़ा सा पैर हिलाना या बच्चे को थोड़ा सा नींद खुल जाना या हिकअप्स आना, ये एक नॉर्मल डेवलपमेंट का हिस्सा होता है। आपने कौन सा बेबी मिथ सबसे ज्यादा सुना है? डू मेंशन इन द कमेंट बॉक्स।